Assalamualaikum everyone. Today is another episode. नहीं आज कुकिंग नहीं कर रहे. I got my new phone, which is the coolest thing ever. पर इधर आओ. इधर से इधर बैठ जाओ. Hey, इधर आओ. और ये मेरा न्यू फोन है. वाह. देखो इस पे भी चीजें आ रही हैं. इतना चुनना था? नहीं इस पे खुल जाता है. वाह भाई. Wow. Hello. Assalamualaikum. Yes, I'm very busy. इस पे बहुत फन चीजें भी होती हैं. इन्हें मैंने तस्वीरें ली हुई है इतनी सारी. She's such a cutie pie. She looks so cute. अंदर एक ऐसी चीज भी आती है जिस फुन्नी टाइप के ताकि आप उसको ऐसे करके ना ऐसे से फिर जो पॉप सॉकेट हम खुद से खरीदते हैं वो पॉप सॉकेट इसके साथ आया है. वाह वाह. एक दफा हाँ एक दफा तुम करो. ये मेरा नया फोन. हेलो कचरे वाले अंकल. कचरे फनी को ले जाए. इसमें एक फन चीज और है. दिखाओ दिखाओ दिखाओ. देखो आप ऐसे करके भी इसमें तस्वीर ले सकते हैं अगर हम इसको यहाँ पे रखें. अरे तू हाथ नीचे कर है ना. ठीक है हम ऐसे करेंगे. मुझे वो क्लिक भी नहीं करना. फरी ने पिक्चर्स खींची हैं. ओ ये क्या तस्वीर है. ओ यार फन यार इंस्टाग्राम पोस्ट. Oh wait, you can also take pictures like this. अब ऐसे होता है और फिर आप इसको ऐसे करते हैं and then you take a picture. ना गंदा मेरा मुंह आ रहा है. वाह फरी. ये फरी ने पिक्चर्स लिया है. वाह ये देखिए मुंह मेरा खुला. इंस्टाग्राम पोस्ट कैसे करते हैं. ये किया मैंने. Oh एक की तस्वीर. Hello. Okay, now I have to go to work. This was our mini vlog of my new phone. मजे का वो है ना. क्या? Folded. क्या बोलते हैं? Folded. Folded. Flip. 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 Very nice. बहुत अच्छा है माशाल्लाह. फरी के दुपट्टे के साथ my new flip phone के साथ. Good night. Good afternoon. Thank you very much for watching, guys. Everyone, please join the flip side because it's cooler. All right. Bye. Allah Hafiz. कूड़े वाले अंकल. Yeah. अब फरी को ले जाए. हाँ फरी क्योंकि पागल है.